नमस्कार, वेलकम टू जेएफएयर। दोस्तों, पाकिस्तान ने इस इशू को इंटरनेशनली उठाना स्टार्ट कर दिया है और कहा है कि भाई जो इंडिया का इंटेंशन था वो डिफरेंट था। और कहा है कि देखो, इंडिया ने न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल्स हमारे इस पर पाकिस्तान पर अटैक की है, तो आप दुनिया वालों देखोगे कैसे इंडिया मतलब ज़्यादती कर रहा है एक न्यूक्लियर पावर पावर मिसाइल से दूसरे देश में 140 किलोमीटर, 124 से 140 किलोमीटर के बीच में ला करके घेर देता है। इसी चीज़ को वहाँ के जो एनएसए है, इन्होंने इन्वेस्टिगेशंस के लिए पूरे वर्ल्ड को बुलाया है और बोला है कि मतलब इस इंसिडेंट के पीछे इंडिया का क्या मतलब इरादा है, कि भाई क्या करने वाला था इरादा, लेकिन ये मिसफायर हो गई। इसी के साथ जो यूएसए है, यूएसए ने फुल्ली इंडिया को सपोर्ट किया है और कहा है कि ऐसे मिसफायर बहुत बार होती है मिसाइलें, ऐसा कुछ नहीं है कि भाई इसके पास कोई इंसिडेंट हो और आपके पास ना तो कोई ऐसा सबूत है। और ये इंडिया ने ऑलरेडी इस इंटरनेशनल मंच पर कह दिया है कि ये एक अनफॉर्चुनेटली एक्सीडेंट्स था जो मिसफायर हुई थी, जो हमारे द्वारा टेस्ट फायर की जा रही थी, लेकिन मिसफायर होकर के पाकिस्तान में 130 से 140 किलोमीटर के बीच में जाकर के गिर गई थी। इस चीज़ को पाकिस्तान इंटरनेशनल करने की कोशिश कर रहा था कि भाई कैसे भी करके इंडिया के ऊपर प्रेशराइज बनाया जाए और इंडिया को रशिया के साथ कनेक्टेड करके बोल दिया जाए कि दोनों देश एग्रेसिव है और ऐसे ही दूसरे देश पर ज़्यादा करने की कोशिश कर रहे हैं। और यही चाइना के साथ भी मिल करके बोलने वाला था और चाइना भी इस इशूज़ को इंटरनेशनली करने की कोशिश करता है। दोस्तों, इस चीज़ के पीछे बस यही है कि भाई पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेलियर सामने आ रहा है कि भाई कैसे पाकिस्तान के अंदर 124 किलोमीटर अंदर तक कोई मिसाइल घुस जाती है और पाकिस्तान को पता भी नहीं चलता। और पाकिस्तान इस चीज़ से सहमा हुआ है कि भाई कैसे एक मिसाइल इतने कम अंदर आ चुकी और लेकिन हमारे रडार से सभी फेल हो गए, कुछ नहीं कर पाए और चाइना के जितने भी खेत थे मतलब एक तरीके से धरे के धरे रह गए। इसी के साथ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट्स कीजिए।